क्या आप जानते हैं आखिर फिल्मों में हीरो या विलन सिर पर गोली कैसे मारते हैं? वास्तव में इस तरह के सीन पूरी तरह से नकली होते हैं। पर्दे के पीछे की कहानी जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल जो गोली चलाने वाला इंसान होता है वो सबसे पहले अपनी बंदूक से किसी खाली जगह पर गोली मारता है ताकि उस सीन और गोली की असली आवाज को रिकॉर्ड कर लिया जाए। फिर अगले सीन में उस व्यक्ति को खड़ा कर दिया जाता है जिसके सिर में गोली मारनी होती है और उस व्यक्ति के सर पर जो घाव दिखता है वो दरअसल मेकअप के द्वारा तैयार किया जाता है। घाव बनाने के लिए वैक्स ऑयल और नकली ब्लड का इस्तेमाल किया जाता है। वैक्स के ऊपर तेल लगाकर वैक्स का लेप तैयार कर लिया जाता है और इस लेप को गोली खाने वाले इंसान के सर के ऊपर लगाया जाता है। गोल गोल घाव के जैसे आकार बना दिया जाता है और फिर अगले सीन में गोली लगने वाले इंसान के सिर पर नकली ब्लड लगा दिया जाता है और बाकी बचा काम एडिटिंग द्वारा पूरा कर लिया जाता है। तो कुछ इस तरह से सिर पर गोली लगने का सीन शूट किया जाता है। अगर छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।